ये दादी अपने घर का सारा खाना खा जाती है, लेकिन दादी का फिर भी पेट नहीं भरता है। तो दादी गुस्से में कबूतर को खाना लाने के लिए बोलती है। फिर बेचारा कबूतर एक पैसे के पेड़ को लगाता है और उसी पैसे के पेड़ पर हर रोज पानी को डालता है। अब पैसे का पेड़ बड़ा हो जाता है और कबूतर पेड़ से पैसे को तोड़कर बाजार में दादी के लिए खाना लेने के लिए निकल जाता है। लेकिन तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और तेज हवा तूफान से पेड़ के सभी पैसे हवा में उड़ने लगते हैं और पेड़ बिजली की चपेट में आ जाता है, जिससे पैसे का पेड़ बिल्कुल नष्ट हो जाता है। जब कबूतर वापस आता तो वह पैसे के पेड़ को देखकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।